شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ رمضان المبارک کے 10 دن ہمارے گزر چکے ہیں جیسے کہ ہم نے سنا کہ رمضان المبارک کا مہینہ اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ بڑی تیزی سے گزرتا ہے معلوم نہیں ہوتا آپ کے 10 دن گزرے معلوم ہوا کہ نہیں ہوا بڑی تیزی سے مہینہ گزرتا ہے اور ویسے رمضان کا مہینہ یہ ہماری تربیت کے لیے آتا ہے اسی لیے کہتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ ایک مدرسہ ہے جس میں ہماری تربیت ہوتی ہے تو یہ تربیت ایسی ہو کہ سال بھر اس تربیت میں عمر بھر سال بھر کیا عمر بھر ہم اس تربیت پر گامزن رہیں تو جو لوگ باہر ہیں میں ان سے کہوں گا کہ وہ اندر تشریف لا لیں الحمدللہ جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں وہ بہت ساری باتیں سیکھتے ہیں ان سے ان کو اور مجھے بھی فائدہ ہوگا کل حشر میں ہم جائیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت مجھے اور آپ کو نصیب ہوگی سفارش نصیب ہوگی اور حوض کوثر کا پانی نصیب ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائیگی نصیب ہوگی تو بہتر ہے کہ آپ بھی شوق رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنیں جو شخص دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سننا نہیں چاہتا اسے اور دوسری چیزیں بڑی پیاری لگتی ہیں باہر گلی میں ٹھہرنا گھومنا اور اسے بے وقت سمجھتا ہے تو کیسے امید رکھ سکتا ہے کہ اللہ کے نبی کی سفارش اسے مل جائے بہر قید گزشتہ درسوں میں ہم نے مکے کے قریش ان کا رویہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسے تھا اس کے تعلق سے سنا باہر والے اگر ستاتے ہیں تو بات الگ ہے لیکن گھر کے بازو والا پڑوسی ستاتا ہے تو اور بھی زیادہ دکھ بڑھ جاتا ہے تو ہم نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں میں جو مکے کے تھے ان میں تھا عقبہ بن ابی معیط عقبہ بن ابی معیط یہ بڑا خبیث تھا خبیث کسے بولتے ہیں ایک نمبر کا خبیث تھا ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی طبیعت ہی گندی ہوتی ہے بولیں گے گندا سوچیں گے گندا یعنی ان کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے سامنے والے کو کیسا نیچے کریں اپنی بات کیسے بڑھائیں ویسا ہی یہ تھا عقبہ بن ابی معیط صحیح بخاری کی حدیث ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اس زمانے میں جب یہ واقعہ پیش آیا ایک آدمی کے نوکر تھے غلام تھے ان کی اتنی طاقت نہیں تھی ابھی وہ بس دیکھ سکتے تھے لیکن کچھ کر نہیں سکتے تھے کیونکہ غلام تھے اور بکریاں چرایا کرتے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھ رہے ہیں اور ابو جہل اور اس کی جو فرینڈ سرکل ہے وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہنس رہے ہیں بلا کے دیکھو محمد کیا کر رہے ہیں اٹھتے ہیں کھڑتے ہیں جھکتے ہیں اسے نہیں معلوم کہ اللہ کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں اور عقبہ بن ابی معیط اس نے کہا کہ وہ زمانہ ایسا ہوتا تھا کہ محلے محلے میں جانور کٹتے تھے جیسے ہمارے پاس یہ محلے میں قبیلے میں جانور کٹتا ہے ادھر کٹتا ہے تو ایک محلے میں اونٹنی ذبح ہوئی تو عقبہ بن ابی معیط نے کہا کہ ہم میں سے کوئی گزر جائے گا اور اس اونٹنی کی جو اوجھڑی ہے بوٹی کافی 5 کلو 6 کلو وزنی ہوتی ہے وہ لائے گا اوجھڑی میں جب گوبر بھر دیا جاتا ہے اونٹ خود اپنے پیٹ میں کئی لیٹر پانی رکھتا ہے کہا کہ وہ لائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر ڈال دیا جائے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نہیں پتا کعبے کا ماحول ہے اللہ کا گھر ہے بیت اللہ العتیق اللہ کا گھر ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بارگاہ میں محو سجدہ ہیں
तो वो ऊँटनी लाई गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में गए तो आपके दो कंधों के दरमियान वो ओझड़ी डाल दी गई, ऐसी बोटी, ऐसी ओझड़ी, ऐसे ऐसे ऊँटनी के पेट में जो कुछ था। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे से सर उठा नहीं पा रहे हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं देख रहा था लेकिन कुछ कर नहीं सकता था, इसलिए कि मैं खुद किसी आदमी का नौकर था और मेरा यजमान खुद काफिर था। मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गर्दन से वो चीज निकाल ले रहा था, यहां तक के फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आई और रोने लगी और अपने अब्बा के पीठ से उसको निकाला तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया। देखा, बेटी का बड़ा मुकाम होता है। तो फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का ये पहला दीन की खिदमत की कुर्बानी थी जो उन्होंने अपने बाप से दिफा किया। रोने लगी और कहने लगी कि मेरे बाप ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, क्यों मेरे अब्बा को सता रहे हो। और उछलने को दूर किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया, सर उठाकर कहा अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैश, अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैश, अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैश। तीन मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ दी। अलैका के माने या अल्लाह कुरैश को पकड़ ले, कुरैश को पकड़ ले। अल्लाह के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में तड़प रहे हैं, उधर वो सारे फ्रेंड्स हंस रहे हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इतना वो हंसने लगे, एक दूसरे पर गिरने लगे। कभी ऐसा होता है, देखा आपने फ्रेंड्स हंसते हंसते क्या होते हैं, ये उसकी गर्दन में, वो उसकी गर्दन में हाथ डाल के गिरते। बोला कि ये जालिम ऐसे थे कि एक दूसरे पर गिर कर हंसने लगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाए, सर उठाकर जब बद्दुआ दी तो अब कांपने लगे और उनको मालूम था कि काबे के साये में जो बद्दुआ होती है वो जरूर असर करती है। काबे के सहन में जो बद्दुआ या दुआ होती है, बद्दुआ हो तो वो जरूर असर करे, दुआ हो तो वो जरूर असर करे। उनको मालूम था, वो मुशरिक थे लेकिन जानते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम ले लेकर बद्दुआ किया, अल्लाहुम्मा अलैका बि अबी जहल, या अल्लाह अबू जहल को पकड़ ले, अल्लाहुम्मा अलैका उतबा बिन रबीआ, अल्लाहुम्मा अलैका शैबा बिन रबीआ, वलीद बिन उतबा, उमैया बिन खल्फ, उकबा बिन अबी मुआइत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छह आदमियों के नाम तो इनको याद थे, सातवें आदमी का नाम भी लिया जो इनको याद नहीं था। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जिन के नाम लिए, बद्र की जब जंग हुई तो उस जंग में जो लोग मारे गए ये सातों के साथ थे। इनकी लाशों को घसीट कर एक कुएं में डाल दिया गया और वो कुएं में वो सातों मौजूद थे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर ऊंट का गोबर डाला था, वो सातों के सातों वहां मौजूद थे। देखा आपने, कभी भी अल्लाह वालों के इसमें नहीं जाना चाहिए। कुछ लोग होते हैं उनको खामखा दुश्मनी होती मौलाना साहब से, इमाम साहब से, घर में अपने बच्चे को डरा नहीं सकते, सीधा मस्जिद में आके इमाम साहब को डराने की कोशिश करते हैं। बीवी घूर को देखे तो कांपने लगते हैं, मां क्या भी नहीं होता उनके हाथ से पूरा कान निकालते हैं, मस्जिद में आको मौलाना साहब के पीछे, हाफिज साहब के पीछे, इमाम साहब के पीछे, बला के हरगिज हरगिज। इसीलिए हमारे उस्ताद नाबीना थे, वो बोलते थे लुहूमुल उलमा मस्मूमा, उलमा का खून जहर आलूद होता है, किसी आलिम के पीछे पड़ जाओगे तो अल्लाह तुम्हारे पीछे पड़ जाएगा। अब आलिम आलिम होता है, हो सकता है उसे कुछ खताएं गलतियों, उसका हिसाब अल्लाह ले लेगा, अल्लाह ताला उसका हिसाब ले लेगा, लेकिन तुम हिसाब लेने बैठ जाओगे तो अल्लाह तुम्हारा हिसाब लेगा तो तुम मुश्किल में पड़ जाओगे। तो अल्लाह के नबी को सताने वालों का अंजाम अगर ऐसा होता है, वारिसान नबूवत को सताने वालों का अंजाम इससे बदतर हो सकता है, इसका आदमी को ख्याल करना चाहिए। उमैया का भाई उबई इब्न खल्फ, और एक मौका इन्होंने बयान किया। देखिए ये पढ़ते हैं तो लगता है कि अल्लाह के नबी ने कैसी कैसी कुर्बानियां दी हैं,
उकबा बिन अबी मुआयत जिसने ऊंट का गोबर डाला था, उसके भाई का एक दोस्त था, गहरा दोस्त दोनों थे, उमैया उबैब ने खल्फ, यानी उमैया उबैब ने खल्फ का भाई और उकबा बिन उबैद गहरे दोस्त थे। तो एक मरतबा उकबा बिन अबी मुआयत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें उसको अच्छी लगी। तो ये बात उबई को मालूम हुई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्तिमा में जाकर आता इन्हें, उनके साथ बैठ के बातें सुनता। तो उसने कहा, बहुत गुस्सा हुआ और कहा कि तुम जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह पर थूक कराओ, तभी मैं तुमसे राजी होऊंगा। अल्लाह अकबर। कुरान जिसके बारे में कहता है, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चौदहवीं रात के चांद से ज्यादा खूबसूरत थे, उबई ने कहा कि तुम जाओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर थूक कराओ। आखिर उकबा ने ऐसे ही किया, ऐसे ही किया। खुद उबई इब्न खल्फ ने, यानी एक टीम थी, ऐसी टीमें हैं हम जानते हैं, कुछ टीमें हर जगह हैं, हर मस्जिद में कुछ टीम होती है, इनका काम धंधा ही यही होता है। तो ऐसी टीम वहां भी थी जी, जो बिल्कुल अल्लाह के नबी सल्लम के पीछे पड़ी हुई थी, अल्लाह के नबी सल्लम को तकलीफ देना उनका ये था। इसमें से एक और भी था, अखनस बिन शुराइक, उसका नाम क्या था, अखनस बिन शुराइक, ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताने वालों में से था। कुरान ने उसके 9 आदात बताए हैं, कितने खसलतें, किसी के पास एक रहती, दो रहती, इसके पास कितने ही 9 अच्छी आदत आई। देखिए बच्चे कुरान याद करते हैं, कुरान ने कह दिया, वला तुतिअ कुल्ल हल्लाफिन महीन हम्माज़िन मश्शाइन बिनमीम مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ عُتُلٍ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٍ। اللہ تعالیٰ نے پوری اس کی عادتیں بتائی۔ یہ کیسا تھا؟ قسم کھانے والا، ہمیشہ قسمیں کھاتا، قسم زیادہ کھانا اچھی بات نہیں، تھوڑے لوگ خامخواہ قسم کھاتے ہیں، قسم سے بولتا ہوں، قسم کون کھاتا جس کے باتوں پہ لوگوں کو اعتبار نہیں رہتا، زیادہ قسم کھاتا، کہا کہ لان و تان کرتا ہے، بار بار لان، انہیں ڈوب کو جاؤ، انہیں تیر کو جاؤ، انہیں مٹی میں مل جاؤ، بولا کہ یہ لان و تان بھی اچھی بات نہیں ہے، لان تان کرنا۔ شغلیاں کھاتا ہے، شغلیاں کھانا، یہاں کے موٹے لے لے جاؤ وہاں اتارنا، وہاں کے موٹے لے جاؤ یہاں اتارنا، یہ اس کا، کہا کہ یہ چیز بھی قرآن نے کہا کہ یہ اخلص میں شرائط کی عادت ہے۔ بھلائی سے روکتا ہے تمہارے اندر، مناع للخیر، آدمی کو ایسا نہیں ہونا چاہے، آپ سے جو بھی کسی کو بھلائی ہوتی ہے آپ بھلائی کر دیجئے، اللہ آپ کے ساتھ بھلائی کرے گا۔ بہت سارے لوگ آتے ہیں، کسی اسکول میں ہماری سفارش کر دیجئے، ہاں کسی کو بول کر میرے کوئی کام کر دیجئے، آپ کر دیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کا کام کر دے گا۔ حد درجے والم ہے، بدکار ہے، بدعمل ہے، جفاکار ہے، اور اس کے بعد بد اصل بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے ساری بری عادتیں بتائی۔ ایک اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں میں ایک اور آدمی بھی تھا جس کے بارے میں ہم نے سنا، یہ تھا ابو جہل۔ ابو جہل بھی کیا کرتا تھا، کبھی قرآن سنتا تھا، یہ بھی آ کر کیا کرتا تھا، ہدایت حاصل کرنے کے لیے نہیں، کیا غلطیاں نکلتے گی، کیا پکڑنا، کیا ایسا بھی کچھ لوگ سنتے ہیں، تقریرات سنتے ہیں، یہ سنتے ہیں، کہاں شیخ صاحب غلطی کر دیں گی، ہدایت کے لیے سنے تو اللہ ہدایت دیتا، اگر اس نیت سے اگر آدمی سنے جیسے یہ سنتا تھا، یہ ایمان و اطاعت اور ادب اور خشیت اختیار نہیں کرتا تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بات سے اذیت دیتا تھا اور اللہ کی راستے سے روکتا تھا، اور برائی پر بڑا ناز اور فخر کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں کہا، فلا صدق ولا صلى، ہاں
फला सद्दक वला सल्ला, न उसने सदका दिया न नमाज पढ़ी, बल्कि झुटलाया और पीठ फेरा, फिर अकड़ता हुआ अपने घर वालों के पास गया। पूरी कुरान की आते हैं तो कहते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे मकाम इब्राहिम के पास, तो अबू जहल अल्लाह के नबी वसल्लम को नमाज पढ़ने से रोकता, तो एक मरतबा उधर से जा रहा था, अल्लाह के नबी वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, तो अबू जहल ने कहा कि मैंने आपको रोका नहीं था नमाज पढ़ने से, आप नमाज मत पढ़िए। जैसे बहुत सारे इस मुल्क में भी बच्चे स्कूलों में नमाज पढ़ लेते हैं जब नमाज का वक्त हो जाता है, तो किसी से किसी को नफरत नहीं है, लेकिन वो नहीं चाहते कि नमाज बरमला पढ़ी जाए ताकि कोई देख कर असरअंदाज ना हो, मतलब कोई नमाज नहीं पढ़े, किसी स्कूल में नहीं, किसी यूनिवर्सिटी में नहीं, किसी कैंपस में नहीं, किसी मैदान क्रिकेट के मैदान में नहीं, नमाज बस छुपी रहे, अगर वो बाहर निकलेगी तो लोग देखने वाले उससे असरअंदाज होंगे। तो अबू जहल की आदत थी, बड़ी धमकियां देता था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गुस्सा आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से डांट कर कहा, तो उसने जवाब दिया अबू जहल ने, आप मुझे डांट रहे हैं, आप मुझ पर गुस्सा होते हैं, मैं ज्यादा फ्रेंड सर्किल रखता हूं, जैसे लोग फख्र करते नहीं, मेरे इतने मिलियन फॉलोअर्स हैं, मेरी ये हैं ये हैं, वही वो अबू जहल की आदत। अबू जहल भी कहा, इहतफत अलैहि المحافل, मैं जब बैठता हूं तो महफिल भर जाती है, मैं जब बैठता हूं कहीं भी जाता हूं तो लोग मेरे आसपास जमा हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया, देखिए अबू जहल ने क्या कहा, देखो खुदा की कसम इस वादी मक्का में मेरी महफिल सबसे बड़ी है, मेरा जो सर्किल है सबसे बड़ा, हमेशा इस पर फख्र न करें, कितना बड़ा सर्किल हो, कब्रस्तान में हम खबर में कितने लोग जाएंगे, ये अकेले ही जाएंगे, कोई फ्रेंड साथ नहीं आएगा, चलो हम इनके साथ थे आज एक रात यहां सो लेते हैं, नहीं आएगा, एक ही आदमी, आप ही को मुझे ही कब्र में रहना है, चाहे मुझे कितने फॉलोअर्स इंस्टाग्राम में हो, व्हाट्सएप में हो, फेसबुक में हो, ट्विटर में हो, ये जितने भी हो, लेकिन जाना मुझे अकेला है, जाना मुझे अकेला है। जैसे वो कहते हैं अल्लाह ताला ने फौरत आयत नाजिल फरमा दी, फलियदउ नादिया, अरे वो अपने मजलिस को बुला ले, हम अपने फरिश्तों को बुला लेते हैं, अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया। तो अल्लाह ताला ने कहा औला लका फाउला थुम्मा औला लका फाउला, लेकिन उसका नाम ही अबू जहल था, लेकिन बाज नहीं आता था। तो सही मुस्लिम की रिवायत है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक मरतबा अबू जहल ने सारे मक्के के सरदारों से कहा कि अगर मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बाद अगर आइंदा से मेरे सामने मैंने उनको सजदा करते हुए देखा काबतुल्ला में, तो ला तो उज्जा की कसम, अपने बुतों की कसम खाकर उसने कहा कि मैं उनकी गर्दन पर पांव रखकर रौन दूंगा। कौन कह रहा है? अबू जहल। कभी आप सुने हैं? हम लोग सुने अबू जहल सताता था, लेकिन ऐसा सताता था शायद आपने सुने, अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करते देख लूंगा तो उनके गर्दन पे पांव डालकर रौन दूंगा। बिल्कुल ऐसे हुआ, और उसके चेहरे पर मिट्टी रगड़ दूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में हैं, और अब जोर जोर से वो आया कि अल्लाह के नबी की गर्दन पर पैर डाल के दबाए, लेकिन जैसे ही करीब आया उधर उसके पूरे दोस्त बैठे हैं, बोले आप अच्छा मजा आता, देखो क्या होता है कि अबू जहल जा रहा है, अल्लाह के नबी सजदे में है, अब वो डाल के रोनेगा, लेकिन जैसे ही करीब गया पीछे हटने लगा, और वहां जो फ्रेंड्स बैठे थे, अरे क्या हुआ इसे, बड़े जोर से गया पीछे बैक आता, बड़ा था चुप करने लगे, गया तो बड़ी जोर से था, वापस आने लगा, एड़ी के बल पलट रहा है और दोनों हाथों से बचाव कर रहा, नहीं नहीं नहीं, नहीं, नहीं। कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा है, दोस्त परेशान है। लोगों ने कहा अबुल हकम तुम्हें क्या हुआ, असल में उसका नाम अबुल हकम है यानी अक्ल का बाबा, लेकिन इस्लाम ने उसका नाम क्या रखा, अबू जहल, समझ में आया, अबुल हकम
वो अलग था, ये अबुल हकम था। लोगों ने पूछा कि अबुल हकम क्या हुआ, तुम्हें क्यों गए थे, तो वापस क्यों आ रहे हो? तो उसने कहा, मैंने देखा कि मेरे और मोहम्मद के दरमियान आग की बड़ी खंदक है, खंदक बड़ा गड़ा, उसमें अंगार है, हौला किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्तों ने मेरी हिफाजत की, अगर वो मेरे करीब आता, मेरे गर्दन पर वो पैर रखता, तो फरिश्ते उसका एक एक पार्ट्स निकाल देते, उसका एक एक अज़ूव ऑर्गन फरिश्ते क्या करते, अलग कर देते। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अगर वो मेरे करीब आता तो फरिश्ते उसका एक एक अज़ूव उचक लेते, अज़ूव ऑर्गन, हाथ पांव और सर सारे। ये सारी बातें थी जोर और जुल्म की कार्रवाइयां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो रही थी। फिर भी लोगों के दिलों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम था, इसलिए कि मक्के के सबसे मोहतरम और अजीम इंसान अबू तालिब का सपोर्ट आपको हासिल था। आप सोच सकते हैं, अल्लाह के नबी जिनको इतना सपोर्ट था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत थी, तो बाकी जो लोग मुसलमान हुए उनकी क्या हालत रहेगी? गुलाम थे, बिलाल थे, जुनेरा थी, और जो औरतें मुसलमान हुई उनकी क्या हालत थी? तो जिसके पास जो नौकर मुसलमान हो जाता वो उन्हीं सताने लगता। हाँ, ऐसे ऐसे जुल्म रवा रखे जिन्हें सुनकर मजबूत इंसान का दिल बेचैनी से तड़पने लगता है, ऐसे ऐसे जुल्म उन्होंने ढाए हैं। अबू जहल किसी मुअज्जज और ताकतवर इंसान के मुसलमान होने की खबर सुनता तो उसे जलील और रुस्वा करता और माल और मंजिलत को सख्त खसारे से दोचार करने की धमकियां देता, अगर कोई मुसलमान होता तो उसे मारता, यानी आदमी के लिहाज से उसका बड़ा कबीला है तो उसे। आप लोगों ने हजरत उस्मान इब्ने अफ्फान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम सुना होगा, बड़े आदमी थे। उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का चचा उन्हीं खजूर की हसीर में लपेट कर नीचे से धुआं देता था, खजूर की हसीर में लपेट के लटका कर नीचे से धुआं देता था, एक तरह का टॉर्चर था वो जमाने का। मुसाब इब्ने उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु इतने बुलंद पाया सहाबी थे, इतने खुश लिबास आदमी थे कि अगर वो मदीने की गलियों से गुजरते तो घर में बैठी औरतें कहती कि बाहर गली में मुसाब जा रहे हैं, कैसे पहचानती थी? इत्र वैसा था, उनका खुशबू जो था सारे मक्की की गलियों में उसकी खुशबू महसूस होती थी, लोगों को मालूम हो जाता था कि मुसाब जा रहे हैं, इतना अच्छा लिबास वो पहनते थे। लेकिन जब वो मुसलमान हुए मुसाब इब्ने उमैर, तो माँ ने उनका खाना पानी बंद कर दिया, माँ ने उनका खाना पानी बंद कर दिया और उन्हें घर से निकाल दिया। लेकिन बड़ी नाज़ो नाम में पले थे, इसीलिए जो बच्चे नाज़ो नाम में पलते हैं मुश्किलें बर्दाश्त करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। जो बच्चे घरों में पलते हैं वो हॉस्टल में चले जाएं तो उनको बड़ी मुश्किल दरपेश आती है, तो इसलिए बच्चों को थोड़ा कैसा पालना चाहिए, जफाकशी में पालना चाहिए, थोड़ा रूखा सूखा पालना चाहिए जो हमसे नहीं हो पा रहा है। तो ये मुसाब इब्ने उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु जो बड़ी नाज़ो नाम में माँ ने पाला था, दाना पानी बंद कर दिया और घर से निकाल दिया, हालात की शिद्दत से दो चार हुए तो खाल उनका चमड़ा ऐसे निकलने लगा जैसे सांप का चमड़ा निकलता है, यानी बॉडी में पानी कम हो गया, गिजा कम हो गई। देखा कैसे वो जमाने की औरतें थी, बच्चों से इतनी मोहब्बत करती थी, लेकिन इस्लाम और कुफ्र का मामला आया तो अपने जिगर गोशे का खाना पानी बंद कर दिया। देखिए क्या उस जमाने के हालात थे। हजरत बिलाल, बिलाल हबशी, इनका जो यजमान था उमैया बिन खल्फ, उसके हाथ बिचारे मजदूर थे, उसके नौकर थे, और उमैया गले में रस्सी डालकर बच्चों के हवाले कर देता, बच्चे मक्के की गरम गरम गलियों में उसे पहाड़ों में घुमाते,
यहाँ तक कि गर्दन पर रस्सी का निशान पड़ जाता। ये कौन है? मुअज्जिन रसूल बिलाल रजी अल्लाह अन, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल मैं जन्नत में देखता हूँ कि मैं तुम्हारे कदमों की आहट सुन रहा था कि तुम आगे जा रहे थे। पूछा कि क्या करते हो? कहा कि मैं 2 रकात नमाज अदा कर लेता हूँ। हाँ, तो ये बिलाल थे। कहा कि वो ऐसे कि चिलचिलाती धूप में इनको बिठाए रखता, खाना पानी भी ना देता, बल्कि भूखा प्यासा रखता और इतना जुल्म करता कि गरम गरम पत्थर सीने पर इनके डाल देता। तो आप कभी, अब तो सारा मक्का एयर कंडीशन है, कारें एयर कंडीशन है, होटल एयर कंडीशन है, लेकिन इसके बावजूद भी आप हरम से होटल तक नहीं जा सकते। अगर धूप में आप निकलेंगे, हरम के एयर कंडीशन से अपने होटल के रूम तक जाना आपके लिए मुश्किल है, अगर सही धूप के जमाने में आप जाएंगे। तो अब उस जमाने का धूप कैसे होगा जबकि वहां कुछ नहीं था? तो कहा कि अल्लाह के मुअज्जिन बिलाल हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु से कहा जाता कि तुम धूप में ऐसे ही नंगे बदन पड़े रहो जब तक कि तुम मोहम्मद के साथ कुफर नहीं करोगे, हम तुम्हें सुकून लेने नहीं देंगे। कहो कि मोहम्मद के साथ कुफर करो, लेकिन हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु उनकी बात यही थी, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। और हर दिन यही होता था, यहां तक कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने उमैया से बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को खरीदा। कहा जाता है कि 200 दिरहम मतलब 735 ग्राम चांदी सिल्वर या 1 किलो से जायद चांदी के बदले उन्होंने खरीद लिया। मतलब 1 किलो चांदी में लगता है उस जमाने में एक आदमी को खरीदा जा सकता है। आज 1 किलो चांदी का रेट क्या है? 35,000। चांदी सोने वाले कोई भी नहीं हमारे पास। 80,000 ले लेंगे। कितना हुआ? 25 या 30, इससे ज्यादा नहीं। 25 कितना हुआ? 75 आता है माशाल्लाह। तो शायद उस जमाने में इतने में आदमी खरीदा जा सकता था। तो बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की कीमत, जैसे उन्होंने लिखा कि 1 किलो से जायद चांदी के बदले खरीद कर आजाद कर दिया बिलाल रजी अल्लाह अन्हु। हाँ, उनमें से एक सहाबी वो थे अम्मार इब्न यासिर रजी अल्लाह अन्हु, जिनका मामला ऐसा था कि सारे लोग मुसलमान हो गए थे। अम्मार, उनके बेटे यासिर और अम्मार की बीवी सुमैया, अम्मा यानी शोहर, बीवी, बेटा, तीनों के तीनों मुसलमान थे, बनू मखजूम के गुलाम थे। लेकिन मुश्रिकीन, इनके सताने वालों में अबू जहल ऐसा था, बहुत सताता और बड़ी सख्त सजाएं इनको दी जाती। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से जब गुजरते, इनकी तकलीफ को देखते तो कहते सबरन या आल यासिर फइन्ना मौईदुकुम अल्जन्ना। ऐ यासिर के खानदान वालों, सब्र करो, तुम्हारी जगह जन्नत है। अल्लाह ने तुमसे जन्नत का वादा किया है, तुमको जन्नत मिलेगा। और तकलीफ बर्दाश्त करते करते जुल्म की ताब न लाकर यासिर तो शहीद हो गए, यानी पहले बाप का इंतकाल हो गया और फिर उनकी उनकी बीवी सुमैया, उसको अबू जहल ने कत्ल कर दिया। अबू जहल के हाथों वो अपनी जान खो बैठी। शहादत पहली खातून थी जो इस्लाम की राह में शहीद हुई, वो कौन थी? सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा पहली औरत थी जो इस्लाम की राह में शहीद हुई। ये पहली शहीदा थी। और हजरत अम्मार पर सख्ती का सिलसिला जारी रहा। कभी धूप में बिठाया जाता, कभी सीने पर पत्थर रखे जाते, कभी पानी में डुबोया जाता। मुश्रिकीन कहते कि जब तक तुम मोहम्मद को गाली ना दो या लात व इज्जा के बारे में कलमे खैर ना कहोगे, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। एक दिन मजबूर होकर अम्मार उन्होंने जैसे कहते हैं यासिर ने क्या किया, बिल्कुल क्या कर दिया, उन्होंने बस बात ये कर ली। और जैसे कहते हैं कि इन दोनों के इंतकाल के बाद अम्मार ने कुछ अल्फाज जबान से कह दिए,
जो नहीं कहने चाहिए थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए रोते हुए, कहा कि अल्लाह के नबी मैंने मजबूर होकर कुछ बातें कह ली हैं। अल्लाह ताला की तरफ से आयत नाजिल हुई, मन कफर बिल्लाहि मिन बादी ईमानी इल्ला मन उकरिहा वकल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, अगर दिल मुतमइन है, जबान से कुछ बातें निकल जाती हैं तो अल्लाह ताला माफ़ फरमा देता है। तो इतने सारे मुसलमान जो मारे जाते हैं, कभी उसे कहा जाता है कि उसकी जय बोलो इसकी जय बोलो, लेकिन कई मुसलमान शहीद हो गए। तो इस आयत की रो से ये सबक मिलता है कि अगर ऐसे हालात हो जाएं तो आदमी बोल सकता है, लेकिन दिल उसका मुतमइन है, दिल उसका मुतमइन है, दिल से तो नहीं बोलता है, लेकिन उन जालिमों से बचने के लिए बोल के वहां से बच जा सकता है। उसके बाद कुछ औरतों का जिक्र किया, फुकैहा, ये सारे के सारे जमीन, ये ऐसे थे पांव में रस्सी बांध कर उन्हें जमीन पर घसीटा जाता था, जिनका नाम अफलह था, ऐसे भी बहुत सारे सहाबा थे। और इसी तरह खब्बाब बिन अर्थ, मुश्रिकीन इनको तरह तरह की सजाएं देते, उनके सर के बाल नोचते और सख्ती से गर्दन मरोड़ते, और उन्हें कई बार दहकते अंगारों पर लिटा कर ऊपर से पत्थर रख दिया जाता ताकि वो उठ ना सके। ये सहाबा है, इतनी तकलीफों तो हमको नहीं आएंगी, अल्लाह ताला ने हमको सलामती में रखा है। हाँ, कितना हमको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और उस जमाने की जो वो औरतें जो घरों में लौंडियाँ थी, नौकरानियाँ थी, जैसे जिन्नीरा, नहदिया और उनकी बेटी उम्मे आबिस, ये सब के सब लौंडियाँ थी, और उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो उनको सख्त से सख्त सजाएं दी। और उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु तो उनको मारते थे, थक जाते तो छोड़ देते, जैसे हम लोग पड़े हैं और कहते हैं कि मैं ज़रा दम ले लूँ तो फिर मारूंगा। तो इस तरह से हर एक जुल्म का निशाना बनते। तो कहते हैं ये सारी, ये बड़ी लंबी फहरिस्त है, सारी चीज़ों से बचने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक घर होता था दार अरकम, अरकम बिन अरकम एक सहाबी थे, उनका घर मक्के से ज़रा हटकर था, तो वहाँ जाकर छुप छुप कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को तालीम देते थे। इन मसाइब से निमटने के लिए सहाबा को हिम्मत दिलाना ज़रूरी था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुप कर वहाँ जाकर बैठते, और आपके तज़किए नफ्स और तालीम किताब व हिकमत के काम में रुकावट न पड़े, इसलिए वहाँ जाकर सहाबा इकराम को तालीम देते थे। और लेकिन वहाँ भी काफिरों ने जब देख लिया, काफिरों ने गालम गलोच शुरू की, तो जवाबन हजरत साद इब्न अबी वक्कास, एक लड़ाई हो गई इसी, तो साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये काफिर को मारा, उसका खून बह पड़ा। ये पहला खून था जो इस्लाम में बहाया गया। पहली खातून कौन थी? सुमैया बिन्त खयात। और ये थे इस्लाम में पहला खून का खतरा जो बहाया दुश्मन का, वो कौन थे? साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु। तो इस तरह का टकराव बार बार होता रहा। मुसलमानों के खातिमों की नौबत आ सकती थी। अगर अब देखना ये था कि अगर ये जो टकराव हो रहा था मुसलमानों में, जो लोग मुसलमान हो रहे हैं मक्के के कुरैश के लोगों में, अगर ये टकराव बार बार होता रहे तो मेजॉरिटी गालिब आएगी, माइनॉरिटी क्या हो जाएगी? ख़त्म हो जाएगी। तो इसके लिए तकाज़ा एक था कि इसके लिए कुछ किया जाए। तो सहाबा इकराम अपना इस्लाम, अपनी इबादत और अपनी तबलीग और सारे काम सहाबा इकराम छुपे छुपे करते थे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम खुल्लम खुल्ला था, इसलिए कि रसूल सल्लम के पीछे सपोर्ट था, कोई आपको ज़्यादा ये नहीं कर सकता था। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये काम पाँचवें सन नबूवत से इसी मकान, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत मिली, 5 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी जगह से दार अरकम से हिजरत का काम करते रहे। लेकिन जैसे यहाँ कहते हैं कि नबूवत के चौथे साल, चारवें साल जब हद से ज़्यादा ज़ुल्म बढ़ने लगा, तो एक और फैसला अल्लाह ताला की तरफ से हुआ। वो फैसला क्या था, इंशाअल्लाह कल के दरस में हम सुनते हैं। ये जुल्म सितम की दास्तान थी जो सहाबा इकराम की हमने सुनी। आपका मुझसे तकाजा ये है
कि इन चीजों को याद करें और हमारी जिंदगी कैसे गुजर रही है अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अभी इंतखाबात इलेक्शन का जमाना है, आप अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाहुम्मा ला तुसल्लित अलैना बिदुनूबिना मन ला यखाफुका फीना वला यरहमुना, या अल्लाह हमारे गुनाहों की वजह से किसी जालिम को हमारे ऊपर मुसल्लत न कर। बार बार दुआ करें, बार बार दुआ करें, आपकी दुआएं किसी जालिम को जुल्म को आपसे हटा सकती हैं, आपसे हटा सकती हैं। जरूर दुआ करें, जब तक इलेक्शन खत्म नहीं हो जाते आप बार बार अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह हम गुनहगार हैं, मुजरिम जरूर हैं, नाफरमान हैं, लेकिन या अल्लाह हमारी नाफरमानियों की वजह से किसी जालिम को हमारे ऊपर मुसल्लत न कर। दुआ कीजिए, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।